स्पेस के ऐसे स्कैरी साउंड्स जो तुम्हें डरा के रख देंगे। और आखिरी वाला तो सबसे ज्यादा खतरनाक है। सबसे पहले मरकरी प्लेनेट का साउंड सुनो, एकदम फोन की तरह लगता है। अब सुनो हमारे सोलर सिस्टम की सबसे बड़े प्लेनेट का साउंड जो कि काफी खतरनाक है। अब सुनो हमारे प्लेनेट अर्थ का साउंड जो कि काफी माल है। लास्ट पे आता है नेपच्यून, इसका साउंड भाई सबसे ही खतरनाक है, सुन लो खुद।